Hello friends, welcome to our channel You and Me English Study। फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक है जॉन कीट्स की पोयम ओड टू ए नाइटिंगेल। तो चलिए फ्रेंड्स, टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं आपको पहले थोड़ा सा इस पोयम का स्ट्रक्चर बता देती हूँ। फ्रेंड्स, ये पोयम 8 स्टैंजाज में डिवाइडेड है एंड अनराइम्ड ये पोयम है। और मैं आपको इसका बेसिक बता देती हूँ कि ये पोएम कैसे बनी है, कि पोइट ने नाइटिंगेल पर क्यों पोएम लिखी और कैसे क्या सिचुएशन थी। ठीक है, तो मैं कुछ बेसिक स्टार्टिंग बताती हूँ आपको इसकी। In the early months of 1819, Keats was living with his friend Byron at Wentworth Place, हेम्पस्टीड हेम्पस्टीड नाम की जगह है। यहाँ पर वो अपने फ्रेंड बायरन के साथ रुके थे, जो 1819 का टाइम था, महीने थे उस टाइम पर अपने फ्रेंड के साथ रह रहे थे। तो उस टाइम पे क्या हुआ, इन अप्रैल इन नाइटिंगेल बिल्ट हर नेस्ट इन द गार्डन। उनके घर के गार्डन में एक नाइटिंगेल थी, उसने एक घोंसला बना लिया था। ठीक है फ्रेंड्स, नाइटिंगेल यहाँ पे सिंगिंग बर्ड है। तो वो वहाँ पर रहने लगी। फिर क्या हुआ, कीट्स फेल्ट ए ट्रैंक्विल एंड कंटिन्यूअल जॉय इन इट्स सॉन्ग एंड वन मॉर्निंग सिटिंग इन ए चेयर ऑन द ग्रास प्लॉट अंडर ए प्लम ट्री। एक बार वो एक मॉर्निंग को अपनी चेयर के साथ बैठे थे, मतलब चेयर पर बैठे थे ग्रासी प्लॉट में एंड उसका गाना सुन रहे थे, नाइटिंगेल का, जो कि एक सिंगिंग बर्ड है। उसका गाना सुन रहे थे तो उनको अच्छा लग रहा था, तो और फील भी उनको काफ़ी आ रहा था उसके सॉन्ग से। तो उन्होंने क्या किया, ही composed a poem containing his poetic feelings about the song of the nightingale। नाइटिंगेल के सॉन्ग को सुनते सुनते उन्होंने अपनी एक पोयम कंपोज करी, जो कि उनकी पोइटिक फीलिंग्स से पूरी भरी हुई थी। ठीक है, दिस वॉज हिज ओड टू ए नाइटिंगेल विच वॉज फर्स्ट प्रिंटेड इन जुलाई 1819। 1819 की जुलाई के अंदर फर्स्ट ये पब्लिश हुई और उनका ये जो पोएम उन्होंने कंपोज करी थी वो थी ओड टू ए नाइटिंगेल। ठीक है फ्रेंड्स, ये इसका बेसिक स्ट्रक्चर था। अब मैं आपको बताती हूँ कि इस पोएम में पोइट ने क्या बोला है। ठीक है, जो पोएम की मेन समरी है या फिर अबाउट द पोएम जिसको हम बोलते आए हैं। ठीक है, तो थोड़ा सा मैं उसके बारे में बताती हूँ आपको। द फर्स्ट रिटर्न ऑफ द फॉर द Ode to a Nightingale is the most passionately human and personal of them all। ठीक है, जो भी वो चार जो ओड कीट्स ने लिखे हैं ना, उनमें से ये जो ओड टू नाइटिंगेल है वो सबसे पर्सनल है। उन्होंने अपनी लाइफ के रियल इंसिडेंट्स इसके अंदर शेयर करे हैं हमारे साथ, मतलब जो उनकी लाइफ में प्रॉब्लम्स थी उस टाइम पे, वो प्रॉब्लम्स इसके अंदर शेयर हुई हैं। इट वॉज रिटन सून आफ्टर द डेथ ऑफ कीट्स ब्रदर टॉम, to whom he had been deeply attached and whom he nursed in the end। ठीक है, जो उनके ब्रदर थे टॉम, उनकी डेथ हो गई थी इसी टाइम पर, अर्ली डेथ हो गई थी, बहुत ही यंग एज में। तो और जिनसे वो काफ़ी ज़्यादा अटैच थे और लास्ट टाइम तक उनकी नर्सिंग की थी, उनकी देखभाल करी थी जॉन कीट्स ने। और ये जो दुख था उनको अपनी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा बर्डन रहा इस दुख का, तो काफ़ी ज़्यादा फील करते थे वो, इसलिए इस फीलिंग के अंदर भी उन्होंने ये पोएम लिखी है। Keats was feeling keenly the tragedy of a world in which a young man grows pale become a skeleton and meets his end prematurely। ठीक है, जो जॉन कीट्स हैं उन्होंने इस पोएम में यही सारी चीज़ें बताई, ये फीलिंग्स उन्होंने डीपली फील करी हैं। क्या, कि जो यंग मैन होता है वो जल्दी ही अपनी लाइफ में पैल हो जाता है, एक स्केलेटन बन जाता है, मतलब कोई भी बीमारी उसके लग जाए तो वो उसका शरीर साथ नहीं देता,
जो कि उनके ब्रदर के साथ हुआ, और मीट्स हिज एंड प्रीमेच्योरली, और समय से पहले ही अपनी डेथ, मतलब डेथ उसको आ जाती है। तो ये सब उनके फैमिली मेम्बर के साथ हुआ ना, इसलिए उनको काफ़ी ज़्यादा फील हो रहा था। और वो नाइटिंगेल का सॉन्ग सुनते सुनते काफ़ी ज़्यादा डीपली इन फीलिंग्स में चले गए थे, इसलिए उन्होंने ये सब मेंशन किया है। The song of the nightingale aroused in him a longing to escape with it from the world of sorrows to the वर्ल्ड ऑफ आइडल ब्यूटी। ठीक है, जो ये नाइटिंगेल का सॉन्ग है या जो नाइटिंगेल की पोएम है, इसके द्वारा उन्होंने क्या करना चाहा है, ये जो उनका सोरोज से भरा हुआ, परेशानियों से भरा हुआ जो संसार है, इसको छोड़कर एक आइडियल ब्यूटी वाले संसार में वो जाना चाहते हैं नाइटिंगेल के साथ। क्योंकि नाइटिंगेल का जो गाना है ना, ऐसा फील कराता है उनको कि जैसे वो एक आइडियल संसार में चले जाएं, जो वो चाहते हैं, जैसा जितना खूबसूरत वर्ल्ड वो चाहते हैं, उस खूबसूरत वर्ल्ड में उसके साथ चले जाएं। तो ये फीलिंग उन्होंने शेयर करी है इस पोएम के अंदर। ठीक है, अब फ्रेंड्स मैं आपको एक एक दो चीज़ें और बताती हूँ इसके बारे में, इस पोएम के बारे में। इसके अंदर कुछ कॉन्ट्रास्ट से व्यू प्रेजेंट करे हैं, मैं आपको बताती हूँ उनके बारे में। एक की कॉन्ट्रास्ट इन द पोएम, इस पोएम के अंदर जो विरोध वाले जो बताए हैं पॉइंट्स, वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। द पोएम कॉन्ट्रास्ट्स द इमोर्टलिटी ऑफ द नाइटिंगेल विद द मोर्टलिटी ऑफ ह्यूमन बींग्स। जो नाइटिंगेल की इमोर्टलिटी है, नाइटिंगेल की जो अमरता है, नाइटिंगेल की आर्ट की, है ना, नाइटिंगेल खुद तो इमोर्टल नहीं होती, लेकिन उसकी आर्ट इमोर्टल होती है। तो उसकी जो अमरता है, उसको किसके साथ कॉन्ट्रास्ट किया है, ह्यूमन बींग्स की नश्वरता के साथ, मोर्टलिटी के साथ। ठीक है, it also contrasts the happiness and joy of the bird with the sufferings, sorrows, and afflictions of the human world where youth, beauty and love are all short lived। ठीक है, एक बर्ड की जो खुशी है, एक बर्ड का जो लाइफ जीने का तरीका है, जॉय में हमेशा वो रहती है, गाना गाती रहती है, उस चीज़ को किससे कंट्रास्ट किया है, ह्यूमन बींग्स के सफरिंग, सोरोज, दुख, परेशानियाँ, वेदनाएं, इन सब से कंट्रास्ट किया है। जहाँ क्या होता है, हमेशा ये जो यूथ, ब्यूटी और जो लव है, जो हमारे पास होता है, ह्यूमन बींग्स के पास होता है, वो शॉर्ट लिव्ड होता है, बिल्कुल थोड़े से टाइम के लिए होता है, तो उनके ऊपर घमंड नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो ये जो की पॉइंट्स हैं वो इस पोएम के अंदर है। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको लाइन बाय लाइन पूरी पोएम समझाती हूँ। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स, लेट्स बिगिन द पोएम। My heart aches and a drowsy numbness pain my sense as though of hemlock I had drunk। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने उसके बैकग्राउंड में देखा था कि जो पोइट हैं जॉन कीट्स, वो अपने गार्डन में बैठे हैं, एक चेयर पर बैठे हैं, और उनके गार्डन में एक प्लम ट्री है जिसके ऊपर एक नाइटिंगेल बैठी हैं, जो कि एक सिंगिंग बर्ड है, और वो अपना गाना गा रही हैं। तो उनके उसके उस गाने को सुनकर जॉन किट्स थोड़ा फीलिंग में आ जाते हैं, भावुक हो जाते हैं, और फिर वो क्या बोलते हैं, क्या पोएम कंपोज करते हैं, वो लाइंस हैं। स्टार्टिंग की 2 लाइंस के अंदर पोइट बोल रहे हैं, माई हार्ट एक्स, मेरा जो दिल है, मेरा हार्ट है, वो पूरा दुख से भर चुका है, दर्द से भर गया है। एंड ए ड्राउजी नमनेस पेन, और ऐसा फील हो रहा है कि बिल्कुल ऐसा दर्द है ये कि शरीर सुन सा हो गया है ना, जैसे उनको लकवा आ गया हो, पैरालाइज हो गए हो, इस तरीके से नमनेस हो गया है। ठीक है, माई सेंस, जो अपनी सेंस के बारे में वो बोलते हैं, जो उनके सेंस हैं, एज दो ऑफ हेमलॉक आई हैड ड्रंक, ऐसा लग रहा है कि वो किसी कोई काम नहीं कर रहे हैं, उनके सेंस बिल्कुल डल हो गए हैं, बिल्कुल कोई काम करने की शक्ति उनमें नहीं बची है, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा है जैसे कि उन्होंने हेमलॉक ड्रंक कर लिया हो। हेमलॉक होता है एक पॉइजन, एक पॉइजनस वाइन होती है, तो जैसे कि उन्होंने वो पी ली हो। ठीक है, ऐसा उनको फील हो रहा है। फिर आगे बोलते हैं, और एम्पेटाइड सम डल ओपिएट
to the drains. 1 minute passed, and Lideward's had sunk. ठीक है, तो इन 2 लाइन्स में भी वो बता रहे हैं कि उनको किस तरीके का नशा हो गया है। ऐसा लग रहा है कि जैसे वो किसी नशे के अंदर हैं। उन्होंने फ्रेंड यहाँ पे ड्रेंस का मीन है पी लेना, है ना, इसका मीन भी पी लेना होता है। तो उन्होंने ओपिएट एक प्रकार का नशीला पदार्थ होता है जिसको आप अफ़ीम से कंपेयर कर सकते हो। अफ़ीम जो होती है ना, तो उनको ऐसा लग रहा है जैसे कि उन्होंने ओपिएट का सेवन कर लिया है। 1 minute पास्ट, 1 मिनट ही गुजरा था, 1 मिनट ही गुजरा और उसके बाद ही उन्होंने लीदे वार्ड्स हैड संक का मीन भी होता है पीना, ठीक है, सेवन करना, पीना। तो उन्होंने लीदे नदी का पानी, वार्ड्स का मतलब होता है पानी, तो लीदे नदी का पानी पी लिया। मतलब कि वो जो ओपिएट को ड्रंक करे हुए 1 मिनट ही हुआ था कि उन्होंने लीदे नदी का पानी पी लिया। लीदे जो मैंने आपको पहली पोएम में भी बताया था कि एक रिवर है, फॉरगेटफुलनेस की रिवर इसको बोला जाता है और बाइबल में इसका कॉन्सेप्ट दिया गया है। तो इस नदी का पानी एज अ वाइन की जैसे ही है जो फॉरगेटफुल इंसान को बना देता है, तो इसका पानी नहीं पीना चाहिए। तो ऐसा उनको लग रहा है कि इस टाइम पे उनकी स्टेट जो है ना, उनकी जो माइंडली स्टेट है, उनको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने जैसे लीदे नदी का पानी पी लिया हो। फिर आगे पोइट बोलते हैं, इट इज़ नॉट थ्रो एनवे ऑफ दाई हैप्पी लॉट बट बीइंग टू हैप्पी इन दाई हैप्पीनेस। तो जब पोइट ये सारी बातें बोल रहे थे तो उनको ऐसा लगा कि जो नाइटिंगेल है शायद वो गलत समझ रही है। उसको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मैं उसकी खुशी में खुश नहीं हूँ, इसलिए वो बोलते हैं इट इज़ नॉट थ्रो एनवे ऑफ द हैप्पी लॉट। ऐसा नहीं है कि मुझे तुम्हारी खुशी से जलन हो रही हो, ठीक है। नाइटिंगेल को बोल रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि मुझे तुम्हारी खुशी से जलन हो रही हो, बट बीइंग टू हैप्पी इन द हैप्पीनेस, बल्कि मैं तो तुम्हारी खुशी में बहुत खुश हूँ, ठीक है। मेरा जो ये सैड सॉन्ग जो मैं गा रहा हूँ, जो निकल रहा है मेरे दिल से, तो उसका मतलब तुम ये मत लेना कि मैं तुम्हारी खुशी में खुश नहीं हूँ। पोइट बता रहे हैं उसको कि मैं तुम्हारी खुशी में तो बहुत खुश हूँ, ठीक है। तो उसी की फिर प्रशंसा में, उसी के लिए वो आगे बोलते हैं, नाइटिंगेल के लिए बोलते हैं, दैट दाउ लाइट विंग्ड ड्राइड of the trees in some melodious plot of beacon green। तो पोइट उसके लिए बोलते हैं दैट दाउ लाइट विंग्ड, ड्राइड का मतलब होता है फ्रेंड्स यहाँ पे देवी, ठीक है। ऑफ ट्रीज, पेड़ों की देवी, ठीक है, पेड़ों पे रहने वाली पेड़ों की देवी उसको बताया है। और लाइट विंग्ड, उसको लाइट विंग बोला है क्योंकि उस जो नाइटिंगेल बर्ड है वो ज़मीन से ज़्यादा ऊपर नहीं उड़ पाते, उनके जो विंग्स होते हैं वो बिल्कुल लाइट होते हैं, ठीक है। तो उसको लाइट विंग्ड वाली बर्ड बोला है और पेड़ों की देवी बताया है। छोटे से ज़मीन के हिस्से पर बीच पे लगने वाले जो ग्रीन पेड़ होते हैं ना, उनके बारे में भी बताया है। इन सम मेलोडियस प्लॉट, कि तुम ऐसे जो अच्छे मेलोडियस जो स्वीट से प्लॉट स्थान होते हैं ना, वहाँ पर तुम जाती हो। ऑफ बिकन ग्रीन, जो बीच का एरिया होता है ना, ग्रीन ग्रीन, ऐसे एरियाज में। एंड शैडोज नंबरलेस सिंगेस्ट ऑफ समर इन फुल थ्रॉटेड ईज। और तुम तो कैसी हो, नंबरलेस, बहुत सारे सॉन्ग तुम गाती हो, सिंग करती हो, सिंगेस्ट ऑफ समर, समर के टाइम पर, इन फुल थ्रॉटेड ईज, और पूरा जोश से, थ्रॉटेड मतलब गला भरकर पूरे जोश के साथ तुम गाती हो। और इसमें तुम्हें कोई परेशानी भी नहीं होती, ईज, बिल्कुल आसानी से तुम गाती हो अपने सॉन्ग, ठीक है। और समर मतलब इंग्लैंड में बहुत ही अच्छा समय माना जाता है, इसलिए यहाँ पे समर का मेंशन है। तो पोइट उसको बता रहे हैं, पोइट नाइटिंगेल के लिए बोल रहे हैं कि तुम तो इतनी अच्छी सिंगिंग करने वाली बर्ड हो और तुम्हें किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। तो जो तुम ये खुशी का जो सॉन्ग गा रही हो, मैं इसमें दुखी नहीं हूँ, मैं तुम्हारी खुशी में बहुत खुश हूँ, इसलिए उसको ये बता रहे हैं पोइट। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपने सेकंड स्टेंजा में चलते हैं। ये था हमारा फर्स्ट स्टेंजा। सेकंड स्टेंजा में पोइट बोलते हैं, ओ फॉर ए ड्राउट ऑफ विंटेज दैट हाथ बीन cold a long age in the deep delved earth।
तो पोइट बोल रहे हैं ओ फॉर ए ड्राउट ऑफ विंटेज। फ्रेंड्स यहाँ पे विंटेज का मतलब होता है वाइन, एक प्रकार की वाइन होती है, और ड्राउट का मतलब होता है पीना, ठीक है। तो अब वापस से पोइट अपनी स्टेट के अंदर आते हैं, उनको ऐसा फील हो रहा है, उनको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने विंटेज जो वाइन है वो पी ली है। जो कैसी वाइन होती है, दैट हैड बीन जो रखी गई हो, जो रखी गई हो, कोल्ड ए लॉन्ग एज इन द डीप डेल्वेड अर्थ, जो अर्थ है, पृथ्वी है, उसके गहराई के अंदर जो रखी गई हो ठंडी होने के लिए, ऐसी वो विंटेज वाइन उसने पी ली है, ऐसा उसको लग रहा है। टेस्टिंग ऑफ फ्लोरा एंड द कंट्री ग्रीन डांस एंड प्रोवेंशियल सॉन्ग एंड सनबर्न्ट मर्थ। तो वो जो विंटेज वाइन है, जो स्ट्रॉन्ग वाइन है, उसको पीकर ऐसा लग रहा है कि जैसे उसका टेस्ट कैसा था, फ्लोरा जैसा, फ्लोरा फूलों की देवी। तो ऐसा लग रहा था उस वाइन के अंदर सारे फूलों का टेस्ट है, तो उस पोइट को ऐसा लग रहा था जैसे उन्होंने फ्लोरा का टेस्ट कर लिया हो। एंड फिर उसको पीकर द कंट्री ग्रीन, ये संसार, ये जो पूरा संसार है, वर्ल्ड है, उनके लिए जैसे ग्रीन हो गया हो, वातावरण पूरा नेचुरल हो गया हो, और ऐसे लग रहा है उनको, ऐसा फील हो रहा है एज अ डांस, जैसे वो डांस कर रहे हो। एंड प्रोवेंशियल सॉन्ग, प्रोवेंशियल फ्रांस की एक जगह है, तो उधर वहाँ का जो सॉन्ग है वो बज रहा हो। एंड सनबर्न्ट मर्थ, और बहुत खुशी, हर तरफ खुशी खुशी हो गई हो, जैसे एक जो पर्सन होता है वो अगर ऐसा ड्रिंकिंग या फिर ऐसा कोई नशीले पदार्थ का सेवन कर लेता है, तो उसका जो माइंड स्टेट होता है ना, वैसा पोइट का माइंड स्टेट बन गया है अब यहाँ पे। वो सिर्फ इमेजिन कर रहे हैं ये सारी चीज़ें, उन्होंने कोई ड्रिंकिंग नहीं की है, ठीक है, सिर्फ इमेजिन कर रहे हैं वो ये सारी चीज़ें, और ये उनकी इमेजिनेशन ही है पूरी पोएम। तो फिर आगे पोइट बोलते हैं, ओ फॉर ए बीकर full of the warm south, full of the true, the blushful hypocrisy। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पोइट बोल रहे हैं जो फॉर ए बीकर का मतलब होता है शराब का प्याला, फुल ऑफ वार्म साउथ, जो उनके लिए जो शराब का प्याला है ना, वो साउथ के साइड से आए, और पूरा वार्म से भरा हुआ हो, फुल ऑफ ट्रू, और पूरा खरा हो, एकदम खरा हो, उसके अंदर किसी प्रकार की मिलावट ना हो, ठीक है। अगर उस वाइन में किसी प्रकार की मिलावट नहीं होगी तो वो स्ट्रॉन्ग वाइन होगी, और वो जल्दी असर करेगी, ठीक है। उनके जो दुख हैं, उनकी जो माइंड स्टेट है, उसको नॉर्मल करने में वो जल्दी असर करेगी, इसलिए वो पूरा ट्रू होना चाहिए। द ब्लशफुल हिपोक्रेनी, और फ्रेंड्स हिपोक्रेनी एक झरने का नाम है, और ब्लशफुल का मतलब होता है कलरफुल, ठीक है। हिपोक्रेनी एक पवित्र प्योर झरना होता है, जिसके पानी में किसी प्रकार की मिलावट नहीं होती, तो उस जैसा, उस कलरफुल पानी जैसी वो वाइन होनी चाहिए, ऐसा वो चाहते हैं। फिर आगे पोइट बोलते हैं, with beaded with beaded bubbles winking at the brim and purple strained mouth। जो कैसा होना चाहिए, जिसके ऊपर की तरफ किनारों पर बबल फूट रहे हों, ठीक है, मतलब इतनी प्योर होनी चाहिए कि उसके किनारे तक, ऊपर तक बबल्स उठ उठ कर आ रहे हों। एंड पर्पल स्ट्रेंड माउथ, और जिसको पीकर मुंह कैसा हो जाए, मुंह का कलर पर्पल कलर हो जाए, ठीक है, इतनी स्ट्रॉन्ग वाइन वो होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें एड्रेस करती हैं कि वो जो वाइन वो पीना चाहते हैं वो इतनी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, ठीक है। और उसको पीकर वो क्या करना चाहते हैं, अब वो इन लास्ट 2 लाइन्स में बता रहे हैं, that I might drink and leave the world unseen and with thee fade away into the forest dim। ठीक है, इनके अंदर वो बता रहे हैं कि वो स्ट्रॉन्ग वाइन पीकर वो क्या करना चाहते हैं। वो बोल रहे हैं दैट आई माइट ड्रिंक, उसको मैं ज़रूर पीऊँगा, उसको पीकर, एंड लीव द वर्ल्ड अनसीन, इस संसार को छोड़कर चला जाऊँगा, ये संसार जो मैं देखना भी नहीं चाहता, इस संसार को छोड़कर मैं चला जाऊँगा। एंड विथ दी फैड अवे इनटू द फॉरेस्ट डिम, और इस फॉरेस्ट के अंधकार में, इस फॉरेस्ट के डिमनेस में मैं तुम्हारे साथ, दी मतलब नाइट एंगल, तुम्हारे साथ उड़ जाना चाहूँगा, कहीं दूर चला जाना चाहूँगा, इस संसार को छोड़कर तुम्हारे संसार में तुम्हारे साथ चला जाना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये पॉइंट यहाँ पे बता रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारा सेकंड स्टैंजा था। चलिए अब हम हमारे थर्ड स्टैंजा की ओर चलते हैं। थर्ड स्टैंजा में है,
fade far away, dissolve, and quite forget what thou among the leaves hast never known। तो पोइट यहाँ पे बोल रहे हैं कि वो जो वाइन वो पीना चाहते हैं ना, स्ट्रॉन्ग वाइन, उसको पीकर फेड फार अवे, कहीं दूर, डिसॉल्व, बिल्कुल अलग, कहीं दूर वो चले जाना चाहते हैं, एंड क्वाइट फॉरगेट, और कुछ टाइम के लिए सब कुछ भुला देना चाहते हैं। ठीक है, दैट what thou among the leaves hast never known, जहाँ पर दूर दूर तक उनको कोई ना जाने। ठीक है, वो कहाँ जाना चाहते हैं, वो ह्यूमन बींग्स से दूर ट्रीज के बीच में जाना चाहते हैं। ठीक है, ये जो नाइटिंगेल है उसके साथ जाना चाहते हैं, उसकी दुनिया में जाना चाहते हैं जहाँ पर इंसानों वाली दुनिया को बुला सकें। ठीक है, और इंसानों वाली दुनिया के कोई लोग वहाँ पर ना हो, क्यों ना हो, वो क्यों इस इंसानी दुनिया से दूर जाना चाहते हैं, इसका मेंशन वो करते हैं आगे। द weariness and fever and the fret here where men sit and hear each other groan। ये दुनिया कैसी है, द वियरीनेस, हर तरफ थकान, हर तरफ फीवर, हर तरफ बीमारियां, एंड फ्रेट, और चिड़चिड़ापन, मतलब कुछ भी सुकून है ही नहीं यहाँ पे। हेयर वेयर मैन सिट एंड हियर ईच अदर ग्रॉन, जहाँ पर अगर मनुष्य एक दूसरे के साथ बैठते भी हैं तो सिर्फ दुख की बातें ही करते हैं, जो विलाप है, दुख की बातें हैं। हर किसी की लाइफ में इतनी परेशानियां हैं कि किसी के पास दूसरे की बात सुनने का टाइम नहीं है, सब अपनी अपनी परेशानियां बताने लग जाते हैं। वेहर पैल्सी, where palsy shakes a few sad last grey hairs, where youth grows pale and spectre thin and dies। अब फ्रेंड्स यहाँ पे जो पॉइंट हैं वो अपने पर्सनल जो फीलिंग्स है वो प्रेजेंट कर रहे हैं। उनके जो भाई थे टॉम और उनकी मदर थी, उन दोनों की डेथ टीबी की वजह से हुई थी। ठीक है, टीबी की वजह से उन दोनों की मौत हो गई थी। तो वो कुछ थोड़ा सा यहाँ पे वो मेंशन कर रहे हैं, क्या बोलते हैं, वेहर पैल्सी शेक्स ए फ्यू सैड लास्ट ग्रे हेयर्स, जहाँ पर यहाँ पर कुछ बड़े लोग तो पैल्सी नाम की बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं। ठीक है, उनके कुछ बीमारी लग जाती है, और जो बूढ़े लोग हैं उनका इस तरीके से जो लास्ट मोमेंट है वो पास में आ जाता है। और वेहर यूथ ग्रोज पैल एंड स्पेक्टर थिन एंड डाइज, और जहाँ यहाँ पर यूथ, जो ओल्ड एज लोग हैं वो तो इस तरीके से मरते हैं, उनके किसी ना किसी प्रकार की बीमारी लग जाती है। लेकिन जो यूथ हैं वो भी क्या करते हैं, उनको भी अर्ली एज के अंदर ही बीमारियां लग जाती हैं। स्पेक्ट्रथिन, बिल्कुल दुबले पतले वो हो जाते हैं, एंड डाइज, और प्री मैच्योरली उनकी डेथ हो जाती है, समय से पहले ही उनकी डेथ हो जाती है। तो यहाँ पर वो अपने भाई टॉम की डेथ से इफेक्ट होकर ये लाइन्स लिख रहे हैं। फिर आगे पढ़ बोलते हैं, वेहर बट टू थिंक इज टू बी फुल ऑफ सोरो एंड लीड एन आइड डिसअपियर, जहाँ पर मतलब कुछ भी सोचना, कोई मतलब ही नहीं है कुछ भी सोचने का। अगर आप सोचोगे तो घूम फिर कर आप वही परेशानियों के ऊपर आ जाओगे, सोरोस के बारे में ही सोचोगे, और आंखों की चमक एकदम जैसे गायब सी हो गई है। एंड लीडन आइड डिसअपियर, मतलब जो आंखों में चमक हुआ करती थी यूथ लोगों के, वो बिल्कुल गायब सी हो गई है जैसे। ठीक है, फिर आगे पॉइंट बोल रहे हैं, वे हर ब्यूटी कांट कीप हर लस्टरस आईज और न्यू लव पाइन इट दैम बियॉन्ड टू मोरो। और फ्रेंड्स इन लास्ट 2 लाइन्स के अंदर पोइट फिर से अपनी पर्सनल फीलिंग को शेयर कर रहे हैं, पर्सनल फीलिंग का टच यहाँ पर दे रहे हैं। वो है उनकी बिलव्ड के बारे में। जो उनकी बिलव्ड थी, उनके बिलव्ड ने भी उनको बीमारी की वजह से उनको डम कर दिया था, उनको छोड़ दिया था। तो उसका अपने लव का वो मेंशन यहाँ पे कर रहे हैं। वेहर ब्यूटी कांट कीप हर लस्ट्रस आइज, जहाँ पर ब्यूटी जो है ना, मतलब ब्यूटीफुल वुमेन, वो भी अपनी आंखों में ज़्यादा देर तक चमक नहीं रख पाती। लोगों को अट्रैक्ट करने वाली जो उनकी पावर होती है वो ज़्यादा दिन तक नहीं रख पाती, क्योंकि उनकी ब्यूटी भी फेड हो जाती है जल्दी ही। और न्यू लव पाइन इट दैम बियॉन्ड टुमारो, और जो लव होता है, जो अभी अभी लव में पड़ा होता है, जो अभी अभी लव ग्रो हुआ होता है, उसका भी कोई पता नहीं है कि वो आज रहेगा या कल
कल तक भी चलेगा, मतलब आज हुआ है और कल तक चलेगा भी या नहीं कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। ऐसा ये वर्ल्ड है, ये जो रियल वर्ल्ड है जिसको वो छोड़कर जाना चाहते हैं, उसके बारे में बता रहे कि ये तो ऐसा संसार है, इसमें मैं रहना ही नहीं चाहता, मैं तो तुम्हारे साथ नाइटिंगेल तुम्हारे साथ तुम्हारे संसार में जाना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये फ्रेंड्स इसमें बोलते हैं वो। ये था हमारा थर्ड स्टेंजा। अब चलते हैं फोर्थ स्टेंजा की ओर। Away, away, for I will fly to thee, not charioted by Bacchus and his bards, but on the viewless wings of poesy. तो फ्रेंड्स आगे पोइट क्या बोलते हैं, वो जाना तो चाहते हैं नाइटिंगेल के साथ, लेकिन अब वो यहाँ पर अपना थोड़ा सा थॉट जो है वो चेंज कर देते हैं। क्या बोलते हैं, अवे अवे, दूर दूर, बिल्कुल दूर जाना चाहते हैं। फॉर आई विल फ्लाई टू दी, मैं तुम्हारे साथ फ्लाई करना चाहता हूँ, तुम्हारे साथ चले जाना चाहता हूँ। लेकिन फिर क्या बोलते हैं, नोट चैरियोटेड बाय बैकस एंड हिज बार्ड्स। बार्ड्स का मतलब होता है दोस्त, जो कंपेनियन होते हैं, यार साथी होते हैं वो। एंड बैकस फ्रेंड यहाँ पे है शराब का देवता, बैकस बोलते हैं शराब के देवता को। तो वो बोलते हैं कि मैं जाना तो चाहता हूँ तुम्हारे साथ, लेकिन शराब के नशे में नहीं, मतलब शराब की थ्रू नहीं जाना चाहता, शराब के रथ पर सवार होकर नहीं जाना चाहता, या उसके फ्रेंड्स के साथ नहीं जाना चाहता, बल्कि किस तरीके से जाना चाहता है, बट ऑन द व्यूलेस विंग्स ऑफ पोइजी। पोइजी का मतलब होता है पोयम, और व्यूलेस ना दिखाई देने वाले विंग्स, जो पंख होते हैं, मेरी पोइट्री के जो ना दिखाई देने वाले पंख हैं, ठीक है, उनके ऊपर सवार होकर मैं तुम्हारे साथ जाना चाहता हूँ। मतलब क्या है, इमेजिनेशन, इमेजिनेशन के साथ मैं, इमेजिनेशन के थ्रू मैं तुम्हारे साथ जाना चाहता हूँ, बजाय इन नशीले पदार्थों के, ठीक है। फिर आगे पर बोल रहे हैं, दो द डल ब्रेन perplexes and retards। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पोइट बोल रहे हैं, दो द डल ब्रेन, कि हालांकि मुझे पता है, हालांकि जो मेरा ये ब्रेन है ये डल ब्रेन है, परप्लेक्स एंड रिटार्ड्स का मतलब होता है बाधा, जो ऑब्स्टिकल होते हैं ना वो, कि मुझे पता है जो मेरा ब्रेन है वो बाधा डालेगा, ये जो काम है मैं तुम्हारे साथ जाना चाहता हूँ उस चीज़ के अंदर मेरा जो ब्रेन है वो बाधा डालेगा। लेकिन फिर आगे पॉइंट बोल रहा है, ऑलरेडी विद दी, लेकिन मैं तो ऑलरेडी तुम्हारे साथ हूँ। टेंडर इज द नाइट, अफेक्शन, सब काला काला, मतलब टेंडर इज द नाइट, ये जो नाइट आ गई है, रात्रि हो गई है, इसमें सब काला काला सा दिख रहा है, ठीक है। पोइट बोल रहे हैं कि मैं तो ऑलरेडी तुम्हारे साथ हूँ, क्योंकि इमेजिनेशन उन्होंने कर ली है, तो मैं ऑलरेडी तुम्हारे साथ हूँ। और ये जो नाइट आ गई इसमें सब कुछ अंधेरा सा काला काला सा दिख रहा है, इसके प्रभाव में। एंड हैप्पी द क्वीन मून is on her throne, clustered around by all her starry face। अब जो पोइट हैं वो नाइटिंगेल के साथ ऑलरेडी हो चुके हैं अपनी इमेजिनेशन में, और फिर जो टाइम है वो बता रहे हैं कि जो रात्रि का टाइम अब हो चुका है, ठीक है। और रात्रि के अंदर, वो रात के अंदर किस तरीके का टाइम बता रहे हैं, एंड हैप्पली ऑन द क्वीन मून, मून को, चंद्रमा को क्वीन, एज अ क्वीन, रानी के रूप में प्रेजेंट किया है, ठीक है, जो कैसी है, इज ऑन हर थ्रोन, जो अपनी राजगद्दी पर बैठी हुई है, ठीक है। क्लस्टर्ड अराउंड बाई ऑल हर स्टैरी फेज, क्लस्टर्ड मतलब घिरी हुई है, अराउंड चारों ओर से घिरी हुई है, किसके द्वारा, बाई ऑल हर स्टैरी फेज, जो सितारे हैं, स्टार्स हैं, उनको परियां बोला है, ठीक है। परीज जो होती हैं, उन फेरीज से, उन स्टार्स से घिरी हुई है ये जो मून क्वीन है वो। बट देयर हेयर इज नो लाइट, मतलब मून है, वो है, मून वहाँ पर प्रेजेंट है, लेकिन फिर भी लाइट नहीं है, मतलब मून जो है बिल्कुल डल सा है, पूरी रोशनी के साथ नहीं है, उनके सिवा कोई भी रोशनी यहाँ पर नहीं है। जो तारे और जो मून है ना, उस रात के अंदर सिर्फ उनकी जो थोड़ी बहुत रोशनी है वो है, बाकी कोई भी रोशनी यहाँ पर नहीं आ रही है। Save what from heaven is with the breezes blown,
मतलब सिवाय थोड़ी-सी हवा को छोड़कर, जो स्वर्ग से आ रही है, हेवन से आ रही है, उस हवा को छोड़कर यहाँ पर कोई भी हवा नहीं चल रही, कोई भी एटमॉस्फेयर में है ना कुछ भी आवाज़ नहीं आ रही है। थ्रू वेंड्रस ग्लूम्स एंड वाइंडिंग मोजी वेज, और जो किधर से आ रही है, इन पेड़ों के मोटे पत्तों से होकर, पास होकर, जिन पेड़ों पर काई लगी हुई है। मोजी का मतलब होता है ग्रीनरी, जो पेड़ों के ऊपर लगी हुई होती है जनरली काई उसको बोलते हैं। तो उनसे होकर, उनसे होती हुई जो लाइट आ रही है ना, वो ऐसे छनती हुई सी आ रही है। तो वो लाइट और वो हवा, सिर्फ इन चीज़ों के अलावा यहाँ पर कोई भी और मोमेंट और एटमॉस्फेयर नहीं है। ये पूरा एटमॉस्फेयर बताया है नाइट का, जिसमें से होते हुए जो पॉइंट हैं वो नाइटिंगेल के साथ उसकी दुनिया में जाना चाहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम इसके आगे की जो पोएम है वो नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे। सो प्लीज़ इसकी नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखें पूरी पोएम को समझने के लिए। थैंक यू फ्रेंड्स।